नौजायदा या न्यूबॉर्न बच्चों को आफ्टर फीड लाजमी बर्प करवाना चाहिए, क्योंकि इनकी जो मैदे की नाली है उनके जो स्फिंक्टर्स हैं वो वीक होते हैं, जिससे बच्चे स्पिट करते हैं। अगर माँ आधे घंटे तक भी बर्प करवा रही है और बच्चा अधिकार नहीं दे रहा है तो इसको एलिवेट करेंगे हेड। अच्छा ठीक है, माओं का जो तरीका होता है बर्प करने का वो बहुत इंतहाई गलत होता है, जिसकी बिना पर बच्चे अच्छे से बर्प नहीं कर पाते। बच्चे का जो सीना है, चेस्ट है, वो हमने यहाँ शोल्डर पे रखना है, ठीक है, ऐसे करके, ऐसे, ठीक है। और फिर इसको इस तरह से हमने करना है, ठीक है। अगर इससे थोड़े बच्चे बड़े हैं तो हम कपिंग से भी कर सकते हैं, इस तरह से नीचे से ऊपर। और ये अमल हमने आधे घंटे तक भी जारी रखना है। अगर बच्चा बर्फ ना करे, बर्फ करेंगे और बगैर बर्फ किए हुए, हजम करवाए हुए बच्चे को नहीं सुलाना चाहिए। उससे बच्चा एस्पिरेट भी कर सकता है, यानी दूध उसके सीने में जा सकता है, उसको निमोनिया करवा सकता है, उसकी जान तक जा सकती है, ठीक है। अगर आप अच्छे से बर्प कर लेते हैं तो बच्चे को कॉलिक पेन नहीं होते, बच्चा अच्छी तरह से सो जाता है।